हाय दोस्तों, आज मेरे पास एक फ़ोन आया है MI5 है और इसमें जो प्रॉब्लम है वो साउंड की प्रॉब्लम है। इसमें साउंड आवाज़ नहीं आ रही किसी की, ना कॉल करने पे ना बात करने पे। फ़ोन चालू है पर आवाज़ नहीं आ रही है। मतलब हम देखते हैं, मैं ये नॉन कट वीडियो बना रहा हूँ, बिल्कुल कट नहीं होगा, पूरी सोच लेकिन एंड तक वीडियो बनेगी, पूरी लंबी रहेगी। तो मैं चाहता हूँ आप लोगों को नॉलेज पूरी मिले, इसलिए मैं नॉन कट वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो मैंने चैनल स्टार्ट किया है, जो मोबाइल रिपेयरिंग करते हैं लोग, जो सीखना चाहते हैं उनको पूरी नॉलेज मिले अच्छे से, और मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा वो फुल नॉलेज करूँगा। किसी को बेवकूफ़ नहीं बनाऊँगा, जो भी है वो रियल है। अभी फ़ोन चालू हुआ है, थोड़ा ये चालू हो गया, फिर मैं आपको बताता हूँ क्या करूँगा। ये फ़ोन चालू हो गया पर इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो इसमें जो प्रॉब्लम है वो मैं बताता हूँ क्या है। इसमें साउंड नहीं है मतलब में, लोग भी लगा हुआ, वरना तो मैं इससे आगे भी चेक कराता हूँ। इसमें माइक लेके आता हूँ, लाउड स्पीकर के पास वापस नहीं दे, आवाज़ कैसी आएगी कटी। तो रेडी की तरह आवाज़ है, आवाज़ नहीं आ रही लाउड स्पीकर में। तो अब इसमें देखते हैं क्या करना है। मेरे पास एक टेक्नीशियन ने भेजा है, तो हम देखते हैं इसमें क्या किया है। इस बोर्ड में पहले से ही काम किया हुआ है, इसी पे भी मार रखी है, ये देखिए पहले से इसमें वीडियो वाला मार रखी है। तो इसमें जो प्रॉब्लम ये वीडियो थोड़ी सी लंबी रहेगी क्योंकि मैं बना रहा हूँ जैसे मैंने बोला था। अब हम इस आईसी को निकालेंगे और फिर नई आईसी लगाएंगे। थोड़ा फ्लैक्स लगाता हूँ अपन निकालने से पहले। फिर हीट मारते हैं, फिर हल्की सी आईसी को हिला के देखते हैं, आईसी हल्की हिलने लगे तो फिर उसे निकाल लेते हैं। तो अब आईसी में निकाल दिए, तो आईसी एकदम अच्छे से निकले, सारी बॉडी एकदम ठीक है, सारी बॉडी एकदम ठीक है, कोई नहीं हुआ है। तुरंत साफ करके दूसरी आईसी लगाएंगे। बहुत हल्के हाथ से नहीं चलाना है, आईसी बोल साफ करने के लिए मदरबोर्ड की। तो बोल मैं साफ कर चुका हूँ। तो मदरबोर्ड बिल्कुल रेडी होगा इसे लगाने के लिए। तो हम आईसी लगाते हैं। आईसी लगाने से पहले आपको कट पर ध्यान देगा, हमारा कट कहाँ था। मुझे तो पता है, आप लोगों को नहीं पता होगा, तो उसके हमेशा ध्यान दें। ये पक्का दे दो। कैमरा देखना साफ हो जाएगा। जाओ फोन
अभी बता दो आज में हो जाएगा ना। पहले हम ऐसे बिठाते हैं, फिर बैटरी से बैठ गया तो जल्दी मानिए उसमें, और ऐसे अपनी डायरेक्शन में परफेक्टली आ जाएगी। और इसी में परफेक्टली लग चुकी है, हमारे बहुत ठंडा होने लगा। हेलो, हाँ करता हूँ कॉल 2 मिनट। पॉलिसी मैंने लगा दिया एकदम परफेक्टली लग चुकी है। तो हम इसमें डेट लगा के साफ करते हैं। इसमें बैटरी लगा तो मैंने ऐसे नहीं चेक करा, चार्ज लगाता हूँ, देखिए ये आवाज़ आने लगी है। तो फ़ोन ठीक हो गया, तो एकदम काम एकदम परफेक्टली हुआ। साउंड भी चेंज हो चुका है, फ़ोन में भी आवाज़ आ रही है। इसमें लोग लग रहा है तो मैं इससे अंदर चला देता हूँ और ये देखिए